This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. Assalamu alaikum and very good morning. Program live wire ke saath Dr. Shujaat Mubarak aapki khidmat mein hazir hai. ناظرین سٹاک ایکسچینج کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے اور ابھی مارکیٹ جو ہے اس پہ کافی بہتری نظر آ رہی ہے کافی میرے خیال میں کچھ 100 سم تھنگ پازیٹیو پوائنٹ کے ساتھ مارکیٹ جو ہے وہ موو کر رہی ہے لیکن اس سے پہلے کہ ہم آگے جائیں اور کچھ سٹاک ایکسچینج اور کچھ اکانومی اور کچھ سوشو اکنامک ایشوز پہ بات کریں اس سے پہلے میں کل کی مارکیٹ کے حوالے سے آپ کو کچھ اسٹیٹسٹکس دینا چاہوں گا اگر سلائڈ ہیں جی تو مارکیٹ نے ناظرین آپ دیکھیے کہ کل مارکیٹ نے 42,942 پہ کلوز کیا اور 410 نگیٹو پوائنٹ کے ساتھ بڑی جو ہے وہ عجیب و غریب سی صورتحال تھی کہ ایسی 30 انڈیکس نے 21,453 پہ کلوز کیا 211 نگیٹو پوائنٹ کے ساتھ اور آل شیئر انڈیکس نے 30,092 پوائنٹ پہ کلوز کیا 311 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ اگر ہم آگے دیکھیں مارکیٹ کے والیوم ان ملین شیئرز میں تو آپ دیکھیے گا کیسی 30 انڈیکس جو ہے وہ 45.50 ملین شیئر ٹریڈ ہوئے اس میں کیسی 100 انڈیکس میں 83.90 شیئرز ٹریڈ ہوئے اور آل شیئرز جو ہیں وہ 219.50 ملین شیئرز جو ہیں اس میں ٹریڈ ہوئے ٹاپ لوزرز کو اگر آپ دیکھیں تو نیسلے پاکستان کے شیئر کی پرائسز میں 489.98 کی کمی آئی یہ کافی بڑا جو ہے وہ مارجن ہے سفائر ٹیکسٹائل کی 87.68 ان کی شیئر کے پرائسز میں کمی ہوئی سنوفی ایونٹ 67.44 باٹا پاکستان -50 اور اسی طرح سے سروس انڈسٹری نے 35 کے ساتھ لوز کیا ٹاپ گینرز میں انڈس موٹرز رہا 17.27 شیئر پرائس گین کیا ملر ٹریکٹرز نے 10.99 واہ نوبل نے 9 اور جوبلی لائف انشورنس 7.91 اور ڈائنیا پاکستان 7.17 یہ ناظرین ٹاپ گینرز اور اگر ہم ٹاپ گینرز کے ساتھ ٹاپ والیوم لیڈرز کی بات کریں تو ایزگارڈ 9 جیسے کل بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے والیوم کے پوائنٹ آف ویو سے 19.90 ملین شیئرز کے ساتھ ٹاپ پہ اس کے بعد پی ٹی سی ایل 15.40 فور جی فوڈز 14.10 لوٹے کیمیکلز 10.75 اور ٹی آر جی پاکستان 9.35 ملین شیئرز کے ساتھ نمبر ففتھ پوزیشن پہ ٹاپ والیوم لیڈر میں ہے اگر ہم کمپنیز کی بات کریں ٹوٹل کمپنیز 374 ٹریڈ کیا ایڈوانسز 89 کمپنیز کیے ڈیکلائن 268 کمپنیز نے کیے اور ٹوٹل جو ہے وہ انچینج کمپنیز ہماری 17 رہیں سیکٹرز جس میں سب سے زیادہ ٹریڈنگ ہوئی ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن جس میں 37,197 کا جو ٹرن اوور رہا اس کے واز فالوڈ بائی کیمیکل سیکٹر پھر ٹیکسٹائل سیکٹر پھر فوڈ اینڈ پرسنل کیئرز اور کمرشل بینکس نارملی آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے چند ہفتوں سے یہی پانچ وہ سیکٹرز ہیں جو کہ ٹاپ والیوم میں لیڈ کر رہے ہیں ٹرن اوور کے حوالے سے یہی لیڈ کر رہے ہیں اگر ناظرین ہمارا مارکیٹ کی صورتحال کو مد نظر رکھیں اور آج کی مارکیٹ کی صورتحال کو دیکھیں تو آج کچھ مارکیٹ جو ہے وہ پازیٹیو نظر آتی ہے آج کے پروگرام میں ایک تو ہم یہ پوچھیں گے کہ یہ جو مارکیٹس کے اپس اینڈ ڈاؤنز ہیں یہ اتار چڑھاؤ مارکیٹ کا ہے کیا یہ مارکیٹ کا اتار چڑھاؤ اسی طرح سے آگے بھی جاری رہے گا بالخصوص کل مارکیٹ جو ہے 419 پوائنٹ پہ کم ہوئی اس کی کیا ریزنز تھی یہ تو مارکیٹ کے حوالے سے ڈسکس کریں گے لیکن اس کے علاوہ پاکستان کے کچھ سوشیو اکنامک صورتحال کے بارے میں بھی میں نے ڈسکشنز کرنی ہمارے آنریبل مہمان سے حاجی غنی حاجی عثمان صاحب چیئرمین حاجی غنی عثمان سیکیورٹیز ہمارے ساتھ موجود ہیں ویلکم کرتا ہوں آپ کو شو میں ایک تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ کیا احوال ہے کہ کل 419 پوائنٹ ایک دم مارکیٹ گر گئی اچھی خاصی جو ہے وہ سچویشنز لاسٹ ویک میں کافی سٹیبل تھی کیا سمجھتے ہیں آپ دیکھیے چند روز سے آپ دیکھ رہے تھے کہ انٹرنیشنل انویسٹر مارکیٹ میں سیل آؤٹ کرتے تھے اب کل کا جو آج رپورٹ ہے کہ کل انٹرنیشنل نے بائی کیا ہے اس کا آفٹر افیکٹ آپ نے دیکھا کہ آج صبح ہی صبح مارکیٹ 200 پوائنٹ پلس پہ ابھی کھلی ہے اور 43,100 انڈیکس ہے جی جی مارکیٹ کا اتار چڑھاؤ کل یہ بھی آپ دیکھیں تو ماشاءاللہ دو تین بینکس کے جو ابھی رزلٹ سیزن ہے دسمبر کی کلوزنگ کے اور آپ نے کل دو تین بینکس کے رزلٹ بھی دیکھیں گے لائک ایم سی بی میزان بینک بینک الحبیب اور تینوں کے جو 2016 کے رزلٹ تھے کمپیریٹیو تھوڑے سے اچھے ہیں 2017 میں
जो लग रहा था कि इतने अच्छे रिजल्ट नहीं आएंगे, मगर उनका डिस्ट्रीब्यूशन भी था। एमसीबी ने आपने देखा कि फोर्थ क्वार्टर में 4 रुपये डिविडेंड दिया और नेट डिविडेंड उनका पर क्वार्टर 4 रुपये से 2017 का डिविडेंड 160% मतलब के 16 रुपये पर शेयर हुआ। इसी तरह मीज़ान बैंक ने और बैंक हबीब ने भी अच्छे रिजल्ट दिए। तो ये देखा, मगर हालात क्या है कि अब हमारे यहाँ सारा दारोमदार पॉलिटिक्स पे है, उतार चढ़ाव हो रहे हैं कि ECL में नाम डाल दो, ECL से निकाल दो, ये हो गया, इसके खिलाफ नेप का केस हो गया, उसके खिलाफ तो सेंटीमेंट से बड़ा इफेक्ट कर रहे हैं। ये सेंटीमेंट बड़ा इफेक्ट कर रहा है कि क्या होगा, इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे। अब तो वो भी डाउट खत्म हो गया कि सेनेट अपना पीरियड पूरा करेगी या पार्लियामेंट करेगी। पहले 1-1.5 महीने आ गए ये भी डाउट था, अब इसके बाद आप देखेंगे कि 1-2 महीने में केयर टेकर हुकूमत आएगी, जो एज पर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है कि 90 डे के लिए केयर टेकर हुकूमत आएगी, और कौन आएंगे कौन नहीं आएंगे इसकी भी अब पार्लियामेंट ये रूलिंग और अपोजिशन पार्टी में नाम आएंगे। तो मेरे ख्याल में लोग थोड़े से की हैं, ये नहीं है कि लोगों के पास पैसे नहीं है। दूसरा ये आपने जैसे कहा ना कि हमारे मुल्क में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बिल्कुल बंद हो गया है, कोई भी आप इंडस्ट्री देखें इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं हो रहा, लोग रियल इस्टेट और स्टॉक में इसी ऐसी चीज़ों में ही कारोबार कर रहे हैं जो हमारे लिए नुकसानदेह है मेरी नज़र में, कि इसमें अनएम्प्लॉयमेंट माइनस होता है, मतलब स्प्रेड में जो है वो नहीं जा रहे। हाँ, लेकिन आप देखिए कि कहाँ भी आप देखें पूरे, मैं ये नहीं कहता कि कराची खाली, मैं पूरे मुल्क की बात कर रहा हूँ कि पूरे मुल्क में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं हो रहा। नो डाउट कि सीपेक्स हो रहा है, ये अच्छी बात है हमारे लिए, और ये मामला डे टू डे सीपेक्स का आगे चल रहा है, मगर सीपेक में भी जो अवेयरनेस है ना वो बहुत कम है। इसके ऊपर मैं बार बार, पहले तो एहसन इकबाल साहब थे जो आजकल वजीर दाखिला है, आई थिंक वो 2-3 महीने उनको भी देखा गया, प्रेजेंटेशन और मीटिंग हुई। तो हुकूमत की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सीपेक के अवेयरनेस को पब्लिक करे। ये नहीं कि सीपेक में, मैं हमेशा कहता हूँ कि सीपेक में बड़े मंसूबे के साथ छोटे मंसूबे भी बहुत हैं, कि सीपेक का जो रूट है वो आपका वर्कशॉप है, या तो फिर आपका छोटी छोटी होटल्स है, मोटल्स है, इस टाइप के बिजनेस भी डेवलप होने चाहिए, छोटे बिजनेस, हाँ, ताकि वो अनएम्प्लॉयमेंट कवर हो और लोगों को रोजी मिले। अच्छा, इसमें एक चीज जो मैं साथ में पूछना चाहूंगा कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान की डिक्रीज हो गई है 3%, तो आप क्या समझ रहे हैं, जो आप ये स्टेप्स कह रहे हैं, ये स्टेप्स लेने से कोई रिवाइव हो सकती है फॉरेन इन्वेस्टमेंट? देखिए, फॉरेनर्स अभी भी हमारा मुल्क ऐसा है, देखा जाए तो देखिए फॉरेनर्स हमेशा चलता है डॉक्टर साहब कंट्री रिस्क पे। हमें आप अगर जो आप फॉरेनर हैं और आपके पास सरमाया है, तो वो लोग पूरा सरमाया एक कंट्री में नहीं लगाते, वो एवरेज कंट्री में अपना रिसर्च करके अपना सरमाया लगाते हैं। अब ये देखिए कि हमारे यहाँ, मैंने अभी कहा ना कि MCB लाइक ऐसे, तो एक मैं नाम लेता हूँ कि उन्होंने 19 रुपये की अर्निंग दिखाई और 16 रुपये डिस्ट्रीब्यूशन किया, तो आपको दो आज का रेट उसका था, मेरे ख्याल में कल का रेट, आज का अभी मुझे रेट मालूम नहीं है, कल का रेट 219 रुपये था, 219 रुपये पे उसने 20 रुपये की अर्निंग दिखाई, 16 रुपये डिस्ट्रीब्यूशन दिया, तो नेट आपको खाली डिविडेंड यील्ड है ना, वो मेरे ख्याल में टैक्स को ना छोड़े तो 16 रुपये है, 8% या 7.5% हुई, आप टैक्स निकाल दें तो 7% हुई, प्लस कैपिटल गेन का भी चांस है कि प्रोग्रेसिव कंपनी है, लाइक जैसे मैंने कहा कि बैंक अलाबी मीज़ान बैंक, ये डे टू डे आप देख रहे हैं कि ये बैंक के जब से बनी है डे टू डे इनकी डिपॉजिट और प्रॉफिट प्लस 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 जा रही है। नो डाउट कि इनकी डिपॉजिट इस वजह से माइनस हुई कि डिस्काउंट रेट हमारे मुल्क में कम हो गया। अब मुझे आपने लास्टली देखा कि डिस्काउंट रेट भी 0.25 को स्टेट बैंक ने बढ़ाया, और नज़र आ रहा है कि डिस्काउंट रेट अब थोड़ा थोड़ा स्लो मेरे ख्याल में आने वाले 2017 के साल में मुझे लगता है कि डिस्काउंट रेट 1-1.5% बढ़ जाएगा। तो उससे वो बढ़ने से देखिए ना, बैंकिंग पहले बैंकिंग में और उसमें जनरल क्या होता था कि वो लोन्स को आपको फिक्स इंटरेस्ट पे देती थी, जैसे आपको पता ही होगा जी जी। अब ये लोन्स दे रहे हैं कैबोर प्लस जी जी। जैसे आपने कैबोर से 5.75 या 6, तो वो डिपेंड अपॉन पर्सन टू पर्सन, क्लाइंट टू क्लाइंट, और अब हाउसिंग लोन में भी ये बैंकें इंटर हो गई है और इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हाउसिंग लोन में भी छोटे लोगों को भी लोने दें, जो हमारे मुल्क में जो छोटे लोग परेशान हैं, जिनके पास घर बनाने के लिए सरमाया नहीं है, उनको भी बैंकों को चाहिए कि अपना फंड बनाए, स्टेट बैंक पॉलिसी बनाए, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपनी एक हाउस डेवलपमेंट की पॉलिसी बनाए कि भाई इनको 15-20-25 साल की लोने दें और इतना हायर इंटरेस्ट ना लें। जैसे वो तो छोटे इन्वेस्टरों से तो सुन लो उल्टा पाकिस्तान है, बड़े से केबोर प्लस कम है और छोटे से केबोर प्लस, बड़े से केबोर प्लस 1 है या 1.5 है और छोटों से केबोर प्लस 3 एंड 3.5 है।
अच्छा, एक और जो चीज़ बड़ी जनरल जो पब्लिक है उसमें सोशल मीडिया के थ्रू और वैसे भी इंट्रैक्शन के थ्रू ये पूछते हैं कि कहा ये जाता है कि हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा वसाइल हैं, ये कहा जाता है कि ये दुनिया का बेहतरीन मुल्क है, चार सीज़न है, लेबर फोर्स इतनी है, यंग लोग हैं, लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद आज हमें तकरीबन 70 साल होने को हैं, हम क्यों तरक्की नहीं कर पाए? देखिए, अब डे टू डे आप देखें कि हमारे मुल्क में जो डेमोक्रेसी है ना, उसमें मैं बार बार कहता हूँ कि हमारे मुल्क में डेमोक्रेसी में पढ़े लिखे लोग हैं ना, वो पॉलिटिक्स में बहुत कम हिस्सा लेते हैं, जहाँ तक मेरा तजिया है। कि देखिए ना, अब नो डाउट कि अब नई जनरेशन, आपने देखा कि जमाना वेबसाइट आ गया है, फेसबुक आ गया है, व्हाट्सएप आ गया है, मीडिया इतना एडवांस हो गया है कि अब आपको आसान सब चीज़ें आसान नज़र आ रही है। पहले हमारे ज़माने में अगर जो कोई मैट्रिक पास करता था तो हमें लोग अड़ोसी पड़ोसी देखने आते थे कि इन्होंने मैट्रिक पास किया है। अब वो ज़माना डॉक्टर सब ख़त्म हो गया जी, जी, जी। आपको भी पता है, मैं प्रैक्टिकल बातें करता हूँ कि देखिए ना, अब डे टू डे आप ये देखें कि हर आदमी चाहता है कि वो पढ़े लिखे, मगर पढ़ने लिखने के लिए भी पैसे चाहिए। बगैर पैसे कहे कि अब हमारे यहाँ गवर्नमेंट की ना पीली स्कूलों में ऐसी कोई सिस्टम है, ये सब लोगों को पता ही। तो इसमें फिर कहता हूँ कि गवर्नमेंट अगर जो दो चार चीज़ों में हमें करे ना, तो नो डाउट कि दुनिया में तरक्की होती है। हमने तरक्की नहीं की, ऐसी बात नहीं है 70 साल में तरक्की की है हमने, मगर कम की है, तो उस तरीके का रेशियो बढ़ना चाहिए। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर जो बड़े लोग हैं, पाकिस्तान के वेल टू डू लोग हैं, जो 50-100 बड़े एक ट्रस्ट बनाए, वोकेशनल सेंटर बनाए, और उनको वोकेशनल सेंटर में भी क्या हुआ कि मैं आपको अगर जो सिखाता हूँ, आप कहेंगे, माँ बाप कहेंगे, बेटा 22 साल का हो गया है, मेरी तनख्वाह 20,000 की है, बेटा अगर जो जाके एक पैसा भी कमा के नहीं आएगा तो हम पूरा काके करेंगे। तो अब सिस्टम वो भी होनी चाहिए कि इनको मंथली पेड अप भी कुछ होना चाहिए, ताकि वो आने जाने का या अपना तो खर्चा पूरा करे। बेसिक स्टाइपेंड वगैरह जो है ना, वो स्टाइपेंड जिसे आप कहते हैं, ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद मैं आपसे ओके डॉक्टर, थैंक यू, नहीं कोई बात। नाज़रीन, यहां पे हम लेते हैं एक ब्रेक, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, यहीं से कंटिन्यू करेंगे।